नमस्कार, जय श्री राम। मैं प्रियंका मेरा इंडक्शन चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। सुरभि मुद्रा एक अद्भुत मुद्रा है। आपको मैंने सुरभि मुद्रा के मेरे वीडियो में बताया था कि सुरभि मुद्रा के विभिन्न प्रकार हैं। सुरभि मुद्रा के प्रत्येक प्रकार के अपने अलग अलग लाभ हैं। आज आरोग्य सेवा में हम पृथ्वी सुरभि मुद्रा के बारे में जानेंगे। मैं बताना चाहूँगी, जिन लोगों ने सुरभि मुद्रा का वीडियो नहीं देखा है वे लोग मेरे चैनल पर सुरभि मुद्रा का वीडियो देखें, ताकि उनके लिए पृथ्वी सुरभि मुद्रा कैसे करें यह समझना आसान हो जाएगा। मैंने इस वीडियो के विवरण यानी डिस्क्रिप्शन में नीचे सुरभि मुद्रा का लिंक दिया है। आइए अब जानते हैं कि पृथ्वी सुरभि मुद्रा कैसे करें। पहले इस तरह से सुरभि मुद्रा करें। सुरभि मुद्रा में दोनों हाथों के अंगूठे को अलग रखा जाता है। वे किसी भी उंगली या हथेली के हिस्सों को नहीं छूते हैं। और अब पृथ्वी सुरभि मुद्रा करने के लिए अंगूठे की नोक को अनामिका उंगलियों के निचले भाग पर रखें। तो इस तरह पृथ्वी सुरभि मुद्रा करते हैं। पृथ्वी सुरभि मुद्रा के अभ्यास के कारण आप आलस्य से छुटकारा पा सकते हैं। इस मुद्रा का नियमित अभ्यास खांसी को ठीक करता है और पाचन में सुधार करता है। वीडियो के अंत में मैंने इस मुद्रा का क्लोजअप दिखाया है, वो ज़रूर देखिए। आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल बटन दबाइए। अगले वीडियो में हम एक अन्य प्रकार की सुरभि मुद्रा के बारे में जानेंगे, जो कि जल सुरभि मुद्रा है। जय हिंद, जय श्री राम।